पहले जो बताए हैं कि जगह देने के बाद में हम लोग झुकी तुरंत, एक चीज पहले होना चाहिए ना। ये तो अगर मतलब कि झुकी नहीं तुरंत गरीबों के ऊपर बुलडोजर घुमा जा रहे हैं मोदी जी, चाहे रेखा गुप्ता जी। ये बरियारी वाली काम है, इसको व्यवस्था करने के बाद तुरना चाहिए ना। ये मतलब थोड़ा है कि बुलडोजर घुमा दो अपना मर्जी से, मनमानी है ना भाई। केजरीवाल जी की सरकार थी तो उन्होंने जो है 2 बार इधर नोटिस लगा, दोनों बार उन्होंने रुकवा दिया। तो रुकवा दिया तो उनका पावर था, रुकवा दिया। इनको गरीबों को भगाना है, ये बात भाई साहब, ये बात को आप रिपोर्ट करिए कि ये गरीब को भगाना है। और लाइन से और रोड से उसको कोई दिक्कत नहीं है। आप मेरी बात को समझिए, अगर रेलवे ने अगर 2 बार अगर नोटिस जारी किया, समझ रहे हो ना आप, तो उसने क्यों जारी किया? या तो उसको समस्या यहाँ हो रही होगी